भाई साहब, ओ भाई साहब। हाँ भाई बताओ क्या काम है। वो भाई साहब आपने कॉल करी थी सुबह कि आरओ सही करवाना है, उसलिए आया हूँ मैं। अच्छा भाई तुम मैकेनिक हो, तुम्हारे औजार कहाँ है फिर। वो भाई साहब जल्दबाजी में घर में रह गए, आप मुझे आरओ दिखा दो, मैं देख लूंगा। चलो भाई साहब चलो। रुको भाई साहब, चेक करके बताता हूँ इसमें क्या कमी है। भाई साहब पेचकस लेके आइयो जरा। लो भाई साहब लो। भाई साहब प्लास भी ले आइयो। लो भाई लो, क्लास ले लो। तो थोड़ी भाई साहब बस एक लास्ट क्या कैंची और ले। कैंची क्या करेगा इसमें। भैया यार भाई कैंची लो। या भैया एक बात कहूँ। क्या है बहुत बढ़िया। यार आपने इतना सामान तो ला दिया पर ये मेरी बस का खेल नहीं। बड़ा मैकेनिक करेगा ये। अरे बड़ा मैकेनिक। अरे मैं अपने दोस्त को भेज दूंगा, अपने दोस्त